क्या दोस्तों आपको पता है ये सुंदर जगह हमारे अपने देश भारत में है और इसी जगह की खोज में हम निकल पड़े अपने अगले सफ़र पर। फिर हमने स्नोफॉल में निकाली तलवार, बन गए कटप्पा। कुछ देर चलने के बाद बड़े बर्फ़ का गोला उठा के हम बन गए बाहुबली। और पॉल भाई को बोला स्लोमो इफ़ेक्ट डालने के लिए इसी वीडियो में। फिर वादियों से, बर्फीली वादियों से होते हुए हम रुके कुछ खाने के लिए, जहाँ हमने खाई मैगी और पराठे। आगे हम मिले अपने दोस्त जॉनी से। पूरे वीडियो के लिए पिन कमेंट में जाएं या चैनल को सब्सक्राइब करें और देखें कैसे हमने हैवी स्नोफॉल में कंप्लीट किया अपना पूरा सफ़र।